जयराम जी, आज राजसमंद में फिर भी है ज़ोरदार बारिश। और मैं आपने बताऊं कि दोपहर तक तो ज़बरदस्त गर्मी पड़ रही थी और अचानक जो है मौसम बदलियो और आज फिर झमाझम बारिश वेगी है। काफ़ी जगह पे तेज़ बारिश तो कटी, हल्की बारिश हुई और बरकरार लारे जो है ठंडी हवा व्यवहार कारण सर्दी रो एहसास वे गयो। बारिश री ठंडी हवाओं कारण तापमान में भी गिरावट वेगी। मैं आपने बताऊं कि मौसम विभाग पहले हूँ बताई दीदो हो कि आज जो है बारिश और अंधड़ री चेतावनी पहली दे दी थी।